दीदी हमारा ना फोटोशूट चल रहा है, उधर बहुत बड़ा फ्रेम लगाना है हमें। हाँ तो आप अपना काम कर लीजिए। उधर तो मेरी अरे दीदी नहीं नहीं रुको, दोनों मेरी रुको मेरी। हाँ तो आप फैमिली मेंबर है हमारी। वही तो दीदी फैमिली मेंबर, और फोटो में तो आना चाहिए ना मुझे।